बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम एहसानुल है। मैं डेरा इस्माइल ख़ान से इस्लामाबाद आया हूँ। हमारे पास एक बच्चा था, उसको मसला था, वो कान से सुनाई नहीं दे रहा था ना, और बोलने में भी मसला था। और इधर हम इस्लामाबाद में आए ENT स्पेशलिस्ट के पास, और उसने हमें मशवरा दिया कि आप IHC सेंटर चले, इस्लामाबाद हेयरिंग सेंटर चले जाएं और वहाँ पे जो समात का टेस्ट होता है वहाँ पे करवाएं। और वहाँ पे हमने स्क्रीनिंग टेस्ट करवाया, और वो जो टेस्ट था ना, वो माशाल्लाह एक दिन वो हुआ, लेकिन डॉक्टर साहब ने कहा उस टेस्ट से मुतमईन नहीं हुए। उसने कहा कि उसके बाद ASR वो टेस्ट आपको कराना पड़ेगा। उसके बाद हमने ASR टेस्ट करवाया, और माशाल्लाह डॉक्टर साहबा जो यहाँ की थी IHC सेंटर की, समझाया और हम उससे बहुत मुतमईन हुए। ये टेस्ट जो थे, ये इनकी जो लेबॉर्ट्री है माशाल्लाह बैनुल-अक़वामी मेयार की लेबॉर्ट्री है, और यहाँ का जो स्टाफ है वो काफ़ी कोऑपरेटिव स्टाफ है। और यहाँ पे उन्होंने हमारे साथ काफ़ी डिस्काउंट भी किया, क्योंकि हम जो थे ना एक बैकवर्ड फैमिली से ताल्लुक़ रखते थे, तो उन्होंने हमारे साथ काफ़ी ताउन किया। मैं आपके आसपास के इलाके में जो भी किसी किस्म का कोई मरीज़ है जिसकी समात का मसला है, तो वो IHC सेंटर आएँ और यहाँ पे अपना टेस्ट करवाएं। और इंशाल्लाह मैं भी स्टाफ से और इस लेबॉर्ट्री से काफ़ी मुतमईन हूँ, और आपको भी मशवरा देता हूँ कि यहाँ ज़रूर आएँ एक दफ़ा और अपना टेस्ट करवाएं। वस्सलाम।